यह है वाटर बॉम्बर एयरक्राफ्ट, एक विशेष प्रकार का एयरक्राफ्ट जिसका उपयोग जंगल की आग बुझाने के लिए डिजाइन किए गए होते हैं। ये विमान बड़ी मात्रा में पानी या फोम अपने टैंक में भरकर आग वाले क्षेत्र में गिराते हैं, जिससे आग को नियंत्रित किया जा सके। उदाहरण के लिए कनाडा और अमेरिका में जंगल की आग बुझाने के लिए CL-415 जैसे विमान काफी लोकप्रिय हैं। इस तरीके के विमान एक बारी में 6000 लीटर तक पानी ले जा सकते हैं। कुछ वाटर बॉम्बर सीधे झीलों या समुद्र से पानी भर सकते हैं, जिससे वे तेजी से आग बुझाने के लिए वापस जा सकें। ये विमान जंगलों और पर्यावरण को बचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।